अल्लाम अल्लादना महमदा आलसदना महमद वबारक व्ल् बसमीम कल की किस्त में हमने जाना कि कैसे इब्लीस यानि कि शैतान पैदा हुआ इसकी कौम के साथ क्या किया गया इसके माँ बाप कैसे मरे आसमानों पर शैतान को किन अलकाब से पुकारा जाने लगा और जन्नत में इब्लीस का कौन सा मकाम था लोह महफूज पर अबलीस ने क्या देखा और अल्लाह से क्या कहा तो अब चलते हैं आज के मौजू की जानब अल्लाह इज़्ज़त ने फरिश्तों से अपने इरादे को ज़ाहिर फरमाया जैसे कि कुरान बकरा में इरशाद हुआ तर्जमा और जब तुम्हारे परवरदिगार ने फरिश्तों से कहा मैं ज़मीन पर अपना नायब बनाने वाला हूँ और इन्होंने कहा क्या तो इसमें ऐसे शख़्स को नायब बनाना चाहता है जो खराबियाँ करे और कश्त व खून करता फिरें और हम तेरी तारीफ़ के साथ तस्बीह व तकदीस करते रहते हैं फरमाया तुम वो नहीं जानते जो मैं जानता हूँ यानी अल्लाह ताला ने आदम और इनकी औलाद की तख्लीक़ का इरादा ज़ाहिर फरमाया तो फरिश्तों को इनकी तख्लीक़ की खबर दी जैसे हर बड़ा काम करने की ख़बर दी जाती है फरिश्तों ने आर्ज़ की क्या तो इसमें ऐसे शख्स को बनाना चाहता है जो खराबियाँ करे और कश्त व ख़ून करें इस बात से मकसद आदम से कोई हसद बेजारी या बहज़ रखना नहीं था कि फ़रिश्ते इनसे पाक मासूम मखलूक है बल्कि मज़ीद जानना था कि वो जिन्नात की सरकशी और नाफरमानी भी देख चुके थे इसलिए बरसवील तस्करा ये बात पूछी कि मज़ीद बताया जाए और मज़ीद कहा कि अगर इन्हें भी जन्ात की तरह अपनी इबादत के लिए पैदा करना है तो वह हम हैं जो हर वक्त तेरी इबादत करते हैं बिना उकताए और बेजार हुए तो अल्लाह ने फरमाया कि तुम वो नहीं जानते जो मैं जानता हूँ और फिर अल्लाह ताला ने हज़रत आदम को बनाने के लिए तमाम ज़मीन से मट्टी मंगवाई और पुतला तैयार किया और अपने हाथों से हज़रत आदम का पुतला बनाया और वो चालीस साल तक पड़ा रहा मकसद ये था कि इस पर तरह तरह के आलम और हर तरह का मौसम गुजरेगा तो इसकी तख्लीक़ में ये सब बर्दाश्त करने का मादा डाल दिया गया फ़रश्ते जब भी इस पुतले के पास से गुजरते तो खौफजदा होते और इबली सबसे ज़्यादा खौफजदा होता और गुज़रते वक्त इसे ठोकर मार कर गुज़रता और इसमें से ऐसी आवाज़ आती जैसे खनकती हुई मिट्टी से हमने इंसान को खनकती हुई मिट्टी से पैदा किया और रहमान मैसूर अल्लाह जैसे इरशाद फरमाया है तो वो इस खाकी बदन के मुंह से दाखिल हुआ और दूसरी तरफ़ से निकल गया और बाज़ रिवायत में है कि वो दाखिल हुआ यानी कि इब्लीस लेकिन जब सीने तक पहुंचा तो घुटन हुई कि हज़रत आदम का पुतला मट्टी का था जिसे पानी से गूँधा गया था और इब्लीस हवा और आग का मरकब था मट्टी और पानी में ये ख़ासियत है कि आग को ठंडा कर देती है तो वो बाहर निकला और गुस्से से हज़रत आदम के पुतले की नाफ़ वाली जगह पर थूका और बाद बादसाँ अल्लाह ने फरिश्तों को हुक्म दिया और वहाँ से मट्टी निकलवाई और इसे कुत्ता बनाया और इसे इंसान का फरमा रवा रखा और जगह है कि जिसम में दाखिल हुआ तो दिल तक पहुँचा और दिल में घुसना चाहा पर न जा सका कोई अमल कारगर ना हुआ तभी कहा जाता कि अल्लाह कहीं नहीं समा सकता सिवाय मोमिन के दिल के कि वो अल्लाह के लिए ख़ास है और शैतान बस वस वसा डाल सकता है दिल में आलम बसवाब जब वो इब्लीस पुतले में दाखिल हुआ और निकला तो कहा कि तुझे किसी ख़ास मकसद के लिए पैदा किया गया है और फरिश्तों से कहा कि इससे ना डरो तुम्हारा रब समद है लेकिन ये तो खोखला है अगर इसे मेरा फरमा रखा गया तो मैं इसे तबाह कर दूँगा और अगर मुझे इसकी रवाई में रखा गया तो ना रहूँगा और इनकार कर दूँगा और जब वो वक्त आया कि रूह फोंकी जाने लगी तो तमाम फरिश्ते मौजूद थे और रूह को हुक्म हुआ कि दाखिल हो जा तो रूह ने जस्त के गिरद साथ फेरे लगाए और फिर कहा कि अंदर अंधेरा है मैं नहीं रह सकता तो दोबारा हुक्म हुआ कि दाखिल हो जा एक वक्त मुकर्र तक और दोबारा लौट आएगी हमारे पास रब ने इनसे कहा यह वादा किया कि तुझे निकाल लेंगे एक मुकर मुद्दत के बाद तब रूह दाख़िल हुई तभी मोमिन की रूह दुनिया में बेचैन रहती है और जब दाखिल हुई नाक के नतने से और सर तक पहुँची तो हज़रत आदम को छींक आई और कहा अल्हम्दुलिल्लाह और अल्लाह ने जवाब दिया यरहमुकल्लाह और जब रूह पेट में दाखिल हुई तो खाने की ख्वाहिश पैदा हुई और सामने जन्नत के फल देखे तो हाथ ज़मीन पर टका कर उठने की कोशिश की पर रूह अभी टांगों तक न पहुँची थी न तो ना उठ सके तब इरशाद हुआ तर्जुमा बेशक इंसान उतावला है और फिर अल्लाह ने आदम को तमाम चीज़ों के नाम याद करवाए और फिर इन चीज़ों को फरिश्तों के सामने पेश किया और कहा अगर तुम सच्चे हो कि जब अल्लाह ने आदम की तख्लीक़ का इरादा ज़ाहिर किया तो फ़रिश्तों ने ख़्याल किया कि अल्लाह जो भी बनाएगा हमारे पास इससे ज़्यादा इलम होगा हवाला तफसर हुन बसरी रमोत लाई तो इन्होंने कहा तेरा ज़ात पाक है और हमें तो इतना ही इलम है जितना तूने सिखाया फिर आदम सलाम से कहा तो इन्होंने सुना दिए तमाम नाम और तब फरमाया रब ने कि मैं न कहता था जो बात मैं जानता हूँ तुम यानी कि फ़रिश्ते नहीं जानते यानी कि रब के दिलों के राज बखूबी जानता है और बाद इसके फरिश्तों को हुक्म हुआ कि इसे सजदा करो और सब सजदे में गिर गए सिवाय शैतान मरदूत के, के इसने तकबुर किया अल्लाह अकबर और जब इससे पूछा तो इसने कहा कि मैं इससे बड़ा हूँ ल और मरतबे में और मेरी पैदाइश इससे अफजल है और मैं इस आँख से बना हूँ जो मुकद्दस है और आदम की तख्लीक मट्टी से हुई है तो इर्शाद हुआ कि निकल जा तो इनकारी हुआ और तकबर किया तुझ पर लानत हो अल्लाह की दिन क़यामत तक और तू मरदूद हुआ हमेशा के लिए रिवायात में है कि फ़रिश्तों ने दो सजदे किए पहला हुक्म का और दूसरा शुक्र का के जब देखा उठ कर तो इबलीस को देखा कि वो शैतान मरदूद हुआ तो शुक्र इस बात का कि वो इनकार करने वालों में से ना हुए इसलिए नमाज में दो सजदे रखे पहला हुक्म का और दूसरा हुक्म बुझा लाने का तब शैतान ने कहा कि कसम है तेरी ज़ात की कि मैं इन्हें बहकाऊँगा और इन पर आऊँगा ऊपर से नीचे से आगे से पीछे से और दाएँ बाएँ से और इन्हें नाफ़रमान करूँगा तेरा इरशाद हुआ जलाल की तरफ से जो तेरी मानेंगे और नाफरमान होंगे सख्त सज़ा दूँगा और दोजख का अजाब दूँगा और इनका अंजाम तेरे साथ होगा इब्लीस ने कहा कि मुझे मोहलत दे दिन मुक्रा तक कि जब दोबारा उठाए जाएंगे और मैं इन्हें बहकाऊँगा सिवाय इनके जो तेरे मुखलस होंगे रिवायात में है कि तब इस अब्लीस ने अल्लाह से तीन चीज़ें मांगी नंबर एक कयामत तक की ज़िंदगी आदम के नंबर दो आदम के हर बच्चे की पैदाइश के साथ इबलीस के एक बच्चे की पैदाइश रिवायात में है कि इंसान के यहाँ बच्चे की विलादत के बाद इसे शैतान सबसे पहले छूता है जिससे वो रोने लगता है तभी मुसलमानों को बच्चे के कान में अजान का हुक्म है कि इब्लीस अजान के कलमात से भाग जाता है वह नंबर तीन इंसान के दिल तक रसाई के वसवसा डाल सके तीनों बातें मंजूर हुईं और इसे आसमानी दुनिया से रद्द कर दिया गया और मरदूद हुआ अकबर बाद इसके अल्लाह ताला ने हज़रत आदम सलाम से फ़रमाया कि तुम और तुम्हारी बीवी दोनों जन्नत में दाखिल हो जाओ और जो मर्ज़ी खाओ पियो लेकिन एक शजर का फल खाने से मना फरमा दिया कि इसके करीब न जाना वरना तुम ना फरमानों में हो जाओगे यहाँ थोड़ी सी वजाहत हज़रत अम्मा हवा की पैदाइश की भी करते चलें कुरान हकीम में हज़रत अम्मा हवा की तख्लीक़ के बारे में सुर निसा में सिर्फ इतना बयान हुआ है कि हमने तुम्हें एक जान पैदा किया और फिर इसी से जोड़ा बनाया और सही बुखारी की हदीस में बयान हुआ है कि औरत ने पार्टेड़ी पसली से पैदा किया गया है और अगर तू इसे सीधा करना चाहेगा सख्ती से तो इसे तोड़ बैठेगा और अगर इसे ऐसा ही छोड़ देगा तो टेढ़ी ही रहेगी तो इससे प्यार से नफा उठा जबकि बाइबल की रवायात के मुताबिक हजरत आदम आसमाम को जब अल्लाह ने देखा कि अफसरदा बैठे हैं तो इन पर नींद तारी की और इनकी बाएँ जाने की छोटी पसली से अमा हवा को पैदा फरमाया और जब वो जागे तो अपने क़रीब एक नहायत खूबसूरत औरत बैठी थी और यही रिवायत आगे चली आ रही है मज़ीद इसमें बाज़ रिवायात में यूँ भी है कि जब आदम बे अख्तियार इनकी तरफ़ बढ़े तो इन्हें रोक दिया गया और फ़रमाया कि पहले तुम्हारा निकाह होगा और तुम हक महर अदा करोगे इसके बाद तुम पर हलाल होंगी और अल्लाह ने ख़ुद निकाह पढ़वाया सुबहानल्ला और बाद इसके हक महर में वजह कायनत महबूब ख़ुदा महमद मुस्तफ़ा सल अल्लाह वाली जो कि ख़ातनबीन हैं पर दरुद पढ़ा तीन बार बाज़ रवायात में ग्यारह बार आलम ववाब लेकिन कुरान व हदीस से इसका कोई वाज़ सबूत नहीं सिवाय इसके कि अम्मा हवा को हज़रत आदम के साथ ही जन्नत में दाखिल किया गया जिसका मतलब है कि इनकी पैदाइश हो चुकी थी पहले ही कैसे हुई ये हमारा रब बखूबी जानता है रिवायात में आता है कि अल्लाह ने हज़रत आदम आसमाम के साथ पहरेदारी के लिए सांप और ताउस यानी कि मोर को भी जन्नत में रखा शैतान ने अल्लाह से वादा किया था कि वो इस मखलूक को बहकाएगा फिर शैतान ने इन्हें बहकाया शैतान अपने इलम से जन्नत के दरवाज़े पर आया और दाखिले की इजाज़त चाही तो धुतकार दिया गया और वापस हुआ और दूसरी बार पिछली तरफ़ से आया और जन्नत की दीवार पर बैठ कर अल्लाह की हमदना बयान करने लगा जब मोर ने इसकी आवाज़ सुनी तो बेहद मीठी लगी और वो इसकी तरफ गया शैतान ने इससे दाखिले की इजाज़त चाहिए और कहा बदले में तुम्हें एक ऐसी चीज़ दूंगा कि तुम और भी खूबसूरत हो जाओगे और यह हमेशा के लिए रहने वाली होगी लेकिन मौर ना माना और धुतकार दिया बाद इसके वही हरबा शाम के साथ आजमाया और वो बहक किया और शैतान से कहा मगर मैं तुम्हें ले के कैसे जाऊँ तब इस इबलीस ने कहा तुम अपने अपना मुंह खोलो और अपने इल्म से शाम के मुंह में घुस के जन्नत में दाखिल हुआ और हज़रत आदम आसमाम के पास गया और इन्हें बहकाने की कोशिश की लेकिन वो न माने और धुतकार दिया गया अहबाब आज की किस्त का अख्ताम यहीं पर करते हैं इन आगे का वाक़ कल की किस्त में मुकम्मल तफसील से बताया जाएगा और रोज़ाना की तरह आज भी आपसे वही दरख्वास्त की जा रही है कि दरुद पाक को अपने रोज़ाना के मामूल का हिस्सा बनाएँ दरुद पाक पढ़ें اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم